गाइस वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो। सो गाइस आज के वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं हम सभी के फेवरेट और मोस्ट एक्सपेंसिव कलर्स इन द वर्ल्ड। हाँ, ये मोस्ट एक्सपेंसिव भी माना जा सकता है। तो फिर ये है पोस्का मार्कस, एक्रिलिक पोस्का मार्कस। तो फिर हमको इसकी अनबॉक्सिंग करनी है। इसकी पैकेजिंग अच्छी आई थी, मैंने निकाल दी क्योंकि मेरे को ये वीडियो में खोलना था। तो गाइस ये है हमारे पोस्टर मार्कर्स, हमारी ड्राइंग बुक भी इधर ही है। इसको खोलते हैं, फिर निकालते हैं ये वाला पेज। तो गाइस हम इस वीडियो में ड्राइंग भी करेंगे, कलरिंग भी करेंगे। तो फिर मैं सबका एक एक आपको लिट करा के दिखाता हूँ। मैंने बहुत सारे खुद से लिट करके रखे हैं, मीन्स फॉर, ताकि मेरे को ये देखना था कि ये वर्क कर रहे हैं कि नहीं। इसको पहले निकाल लेते हैं, देखते हैं। ये है पिंक कलर, ये पहले ही लिट है। गाइस बहुत अच्छे चल रहे हैं, स्मूथ है, फ्लॉलेसली। तो गाइस पोस्का मार्कर का एक प्रॉब्लम है, जो कि है आप अगर ड्राइंग पोस्का पेन से आप कलर कर रहे हैं तो फिर आपको लाइट हैंड यूज करना पड़ेगा, नहीं तो एक मिनट मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखो, अगर आपने लाइट हैंड यूज नहीं किया, मतलब आपने ज्यादा दबा दिया, मेरे तो मोटा पेपर है, मेरे को फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपको जब भी आप पोस्का पेन यूज करते हो आपको लाइट हैंड यूज करना है, और ये सूखने में भी थोड़ा टाइम लेते हैं, सूखने में भी टाइम लेते हैं। फिर मैं अभी आपको ये एक एक्टिवेट भी करा के दिखाता हूँ। ये देखो, ये पोस्का पेन्स ही है, ये आप देख सकते हो। मेरे को ये इधर से लिट करना है, देखो ये हो चुका है लिट। फिर आप इसको इधर से कलर कर सकते हो। ये थोड़े से नियॉन टाइप के थे दो, मतलब एक सिल्वर मिला था, एक गोल्ड, और ये है ब्लू। मैंने ये ऐसे एक बार प्रेस किया तो फिर ये आगे तक आ गया था। देखो ये भी लिट कर दिया मैंने, ये देखो। ये देखो। तो फिर गाइस मैं अभी सारे लिट नहीं कर रहा, मैंने आपको सिर्फ एक दिखाने के लिए मैंने ये ऐसे किया। ये देख सकते हो, मेरे वाले में तो छापा नहीं आता है, लेकिन ये सूखने में बहुत टाइम लेता है। तो फिर सीधा अभी बढ़ते हैं ड्राइंग की तरफ, जो कि है, मैंने न्यू ईयर पे एक ड्राइंग बनाने का सोचा था, लेकिन मैं वो वीडियो निकालना भूल गया। तो फिर ये है हमारी न्यू ईयर की ड्राइंग। तो फिर 2024 बाय 2023 और कुछ डूडल्स है। फिर आपने सोची होगी कि हमने स्केच पेनिंग क्यों नहीं की, क्योंकि हम ये पोस्का पेन से ही करने वाले हैं। तो फिर चलिए देखते हैं, पहले ये बोर्ड को कलर करते हैं, जो कि है मेड ऑफ आर ड्राइंग। और हाँ, मैं ड्राइंग के बीच में ये भी करूँगा, उसको लिट करने की भी ट्राई करूँगा, क्योंकि मैंने बहुत सारे अभी तक नहीं किए। ये देखिए, ये है गोल्डन कलर। ये मैंने गोल्ड इसलिए किया ताकि थोड़ा सा ना ड्राइंग में ब्राइटनेस आए। और गाइस आपको अगर ये वीडियो में नहीं दिख रहा है तो सो सॉरी, मैं ये एडिटिंग के टाइम मैंने इसको डार्क कर देना है। ये देखो, ये देखो, ये ऐसा काम करता है। और अगर आप पीछे देखोगे, इधर थोड़ा सा गीलापन आपको लगेगा, देखो। सो गाइस अभी बातें नहीं करते हैं, ड्राइंग पे फोकस करते हैं और इसको जल्दी जल्दी कलर करते हैं। और हाँ, पैगो अंदर है, मीन्स टुनटुन जादूगर,
वो गया है अपने गांव। मतलब अभी कुछ दिनों तक हमारे स्टूडियो में रहेगी शांति। रोनी भी जाने वाला था उसके साथ, मैंने उसको कान खींच के मैंने उसको रोक लिया। क्यों पता है? अगर वो चला गया तो मेरी वीडियो कौन एडिट करेगा रे? भैया लेकिन आपने जाने क्यों नहीं दिया? साले पहले वीडियो एडिट कर ले, फिर किसी और दिन देखेंगे तेरे को मैं शिमला लेके जाऊंगा, तेरा वन ऑफ द मोस्ट बिगेस्ट ड्रीम। और हाँ गाइस, ये ओवरलैप भी हो जाते हैं, तो फिर अगर ये अच्छे से ड्राई हो गया, देखो ये ड्राई नहीं हुआ था, मेरे हाथ पे चढ़ गया ये कलर, तो फिर आप ये ओवरलैपिंग भी उसके ऊपर कर सकते हो, क्योंकि आप उसके ऊपर कलर यूज कर सकते हो। ये देखो, देखो मैं अगर आपको पीछे का साइड दिखाऊं, ये देखो गीला गीला सा हो गया। अगर आप इसका नियॉन एक सेकेंड रुको, अगर आपको इसकी ड्राइंग, आपको ठीक से ड्राइंग नहीं दिख रही है तो मैं इसकी लाइट ऑफ कर देता हूँ। क्योंकि वो ड्राइंग मेरे को भी नहीं दिख रही है ठीक से, तो वापस से इसको कलरिंग चालू करते हैं। गाइस मैं डर, और हाँ इसकी जो प्राइस है वो है 620 और 25 के अप्रॉक्स। अगर वो सूख गया तो फिर आपके हाथ पे नहीं चढ़ने वाला वो, लेकिन अगर ये आपके हाथ पे चढ़ गया तो फिर कई बार टच मत करना, नहीं तो आपकी जो ड्राइंग है वो खराब हो जाएगी। और मैं इसका जो लिंक रहेगा, मीन्स इसकी एक फोटो में वीडियो के लास्ट में आपको डाल के दूंगा, तो फिर आप उधर से जाके परचेज कर सकते हो। और ये है द अमेज़न का प्रोडक्ट, इसलिए बहुत अच्छा सा वर्क भी कर रहा है। और हाँ ये प्रमोशन नहीं है, जेब से पैसे गए। गाइस ये है अपना रिजल्ट। फिर हम इसको सूखने देते हैं, तब तक हम यूज करते हैं अपना ब्लैक कलर। मैंने ब्लैक कलर भी लिट करके रखा है, ये आप देख सकते हो। और हाँ गाइस, आपके हाथ पे ना ये थोड़े थोड़े से में लग जाता है, तो फिर आपकी जो ड्राइंग है वो संभाल के करिए। इसकी इंक बहुत ही ज्यादा फ्लो हो रही है। और गाइस इसका ब्लैक कलर बहुत फालतू है, लेना है तो अवॉइड करना है जिसमें ब्लैक कलर है। देखो इसमें कितनी इंक फ्लो हो रही है, और मेरा मार्कर, मेरा हाथ सब गंदा हो रहा है। ये देखो, और फिर मैं इससे आपको आउटलाइन भी करके दिखाता हूँ। और हाँ गाइस, पोस्का मार्कर से ऐसे ही आउटलाइनिंग होती है। आप मत सोच लेना कि ये कुछ ज्यादा ही कैसे बोलूँ, ये देखो
देखो देखो, सूखा नहीं बोल के आपका कलर भी खराब हो गया। और हाँ गाइस, अगर आपको ये साफ करना है तो फिर आप इसको निकाल के अलग से वॉश भी कर सकते हो, नहीं तो ऐसे हाथ पे भी मल सकते हो। देखो अगर ये सूखा है, हाँ सूख गया, तो फिर इस पे हम कलर्स देंगे। रेड, ये है ऑरेंज, फिर येलो तो पहले से ही है, उधर एक सर्कल दे देंगे। फिर आएगा अपना ब्लू कलर, पिंक कलर, और फिर रहेगा अपना लाइट ग्रीन कलर। तो फिर ये 5 कलर करते हैं। इसकी आवाज सुनो, इसको शेक करने में बहुत मजा आता है और मेरा पूरा हाथ गंदा हो गया ब्लैक के चक्कर में। देखो मैंने ग्रीन तो लिट नहीं किया है, सबसे पहले ग्रीन देते हैं। देखो देखो देखो, मेरे हाथ में भी लग गया है इसके चक्कर में। और हाँ गाइस, आप जब ये खरीदोगे उसके इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़ लेना। पहले इसको अच्छे से, आपको मैं ट्यूटोरियल देता हूँ। आपको इंश्योर करना है इसकी जो ये टैप है वो पूरी टाइट हो। फिर आपको 30 to 40 सेकेंड तक इसको शेक करना है। उसके बाद ये हो जाएगा एक्टिवेट, अगर आपने पहले से करके रखा होगा। फिर आप ये मत सोच लेना कि मैंने इसको एक बार लेट किया मतलब ये वापस से अंदर चले जाएगा। एक सेकेंड गाइस, मुझे बंदर की आवाज क्यों आ रही है? भैया, तू तो नानी के घर गया था रे। अरे मैं 2 दिनों से जा चुका हूँ, आपने ही तो बोला था कि जल्दी आ जाना। अरे यार तू जल्दी क्यों आया? तू आराम से घूम के आता ना। भैया बाद में डांटते हो। अरे बेटा नहीं डांटता मैं, घूम के आता ना। अरे भैया आ गया, फिर भी आपको प्रॉब्लम है? नहीं आता फिर भी आपको प्रॉब्लम होती, मेरे को पता था, इसलिए मैंने ट्रेन की नहीं प्लेन की टिकट कराई थी। 1 मिनट, जादूगर क्या कहा तूने? प्लेन? भैया प्लेन की टिकट मेरे से गलती से दब गई थी। अरे तू गया आज, वीडियो के बाद मिल बेटे, तेरी हड्डियां ना तोड़ दी ना मैंने। देख ले भाई, ये चैनल मेरे डिलीट कर देना। प्लेन की टिकट कितने रुपए की है तुझे पता भी है? और किस में आए है? भैया 10,000 वाली टिकट। निकल जा घर से भैया। हाँ अरे सॉरी भैया, निकल। भैया घर से निकालते हो आप। उस दिन तू मेरा क्रेडिट कार्ड लेके भी निकल गया था, फिर मैं तुझे 4 बार फोन किया, तू तो उठाया ही नहीं है। निकल घर से। 10,000 की टिकट से कोई आता है गधे ना मुराद? गाइस ये ना मुराद सुन के गलत मत मानना, मैं गाली वाली वैसे नहीं देता हूँ, ये गधे की वजह से मेरे को गाली देनी पड़ रही है आज, नहीं तो मैं ऐसे गाली देने वाला बंदा नहीं हूँ। आपको भी पता है मैं वीडियो में कभी गाली दिया है मैंने? आप ये कमेंट्स में बोलो, मैंने आपको कभी, आपको तो नहीं, मैंने ये जादूगर को छोड़ के मैंने कभी भी किसी को गाली दी है? ये काम ही ऐसे करते हैं जिससे मेरे को इसको डांटना पड़ता है। अच्छा हुआ बेचारा अपना ये नहीं गया, क्या नाम है इसका, ट्रॉनी, नहीं तो मेरे पॉकेट से वापस 10,000 रुपए कट जाते। मैं इसलिए सोचू 2 दिनों से वो टंग टंग क्यों कर रहा है वो अप्रूव करने के लिए। देख भाई टुनटुन, तू आ गया, तूने वो अच्छा किया, लेकिन तूने मेरे पॉकेट से पैसे मार लिया, वो गंदी बात है ना बेटा। देख तू आ गया, अच्छा काम किया, लेकिन अगले बार से तूने पैसे नहीं चुराने बेटा। हाँ भैया समझ गया, सॉरी। चल ठीक है,
सॉरी नहीं, तू अभी हाथ मुंह धो ले, फिर तू कमेंट्री करना। हाँ भैया, हाँ चल, हाँ चल। तू इतने दिनों के बाद आया है, तू ऑडियंस से तो मिला भी नहीं होगा कितने दिनों से। हाँ भैया, मैं सबको याद कर रहा था। चल ठीक है, तू आजा, मुंह हाथ धो ले, फिर तू कमेंट्री करना। भैया आप सबसे अच्छे, मस्का लगाने की जरूरत नहीं है, जल्दी आ। भैया फिर भी डांट रहे हैं, जाता है कि नहीं? अरे भैया गुस्सा मत होइए, निकल। देखो गाइस, कलर गंदा हो गया। अगर ये आपका जो कलर है वो लिक्विड ही है तो फिर उस पे कलर लगने पर उसको घंटा फर्क नहीं पड़ेगा। और अगर ये ड्राई है और अगर आपके कलर में से थोड़ा सा ऐसे टेक्सचर भी आए ना, ड्राइंग बहुत अच्छी लगती है। देखो इसकी लिक्विड फ्लो, वाव। भैया आगे आगे चल कमेंट्री कर। तो जी हाँ भाइयों और बहनों, आप लोगों का स्वागत है हमारे प्रिय भाई। अच्छा बेटे, तो कमेंट्री करने को दी तो क्या प्रिय निकलता है मुंह से? हाँ भैया, मैं आपको बहुत प्यार करता हूँ। हाँ पता है भाई, 10,000 की टिकट लेके आ रहे तू। हाँ भैया छोड़ो ना, आपकी ड्राइविंग ही खत्म हो जाएगी, खराब हो जाएंगी। और देखो गाइस, ये इसको यूज करना थोड़ा हार्ड है, तो फिर हो सकता है कि मैं इसके 2 वीडियोस बनाऊं, लेकिन आपको ये चाहिए तो ये आप खरीद सकते हो, वैल्यू ऑफ मनी है, अच्छा है। और हाँ गाइस, मैं कोशिश करूंगा कि इसी वीडियो में इसको खत्म करूं। अगर नहीं होता है तो वेरी वेरी सॉरी, मैं इसको अगली वीडियो में जरूर कंटिन्यू करूंगा। गाइस मेरे कलर को देख रहे हो, ये हल्का सा पूरा ब्लैक हो गया। गाइस मैं ये हाथ में इसलिए कर रहा हूँ ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि इसका इंक फ्लो, हाँ ये किसी भी सरफेस पे वर्क कर सकता है, वो अगर स्टोन हो या फिर अपना ग्लास हो। आपको तो पता है मैं ग्लास पेंटिंग भी करता हूँ, तो फिर उसमें ये बहुत अच्छे से काम करने वाला है। और गाइस मेरे एग्जाम्स भी चल रहे हैं, तो फिर थोड़े से वीडियो लेट आएगी। आई नो ये वीडियो भी लेट आई है क्योंकि मैं अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा था, तो फिर अभी वीडियो थोड़ी लेट आएगी, तो फिर प्लीज गुस्सा मत होना और चैनल छोड़ के मत जाना। और गाइस अगर आप इस चैनल पे न्यू हो, मेरे को पता है बहुत लोग से न्यू होंगे, जैसे कि देखो मैं लिस्ट पढ़ रहा हूँ, राजू, रामू, फिर राहुल, श्याम, फिर है राम, श्याम, ये सब अपने चैनल पे न्यू है। तो फिर प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि अगर आपने ये चैनल को 100K तक पहुंचाया तो फिर एक 100K का एक स्पेशल सरप्राइज है आप सभी के लिए। गाइस इसकी जो ब्राइटनेस है ना, मैं बोल नहीं सकता, इतनी अच्छी है, इतनी मस्त लग रही है ना, पूरे मैं इसकी तारीफ कैसे करूं मैं सोच नहीं पा रहा। कितनी वाइब्रेंट कलर्स है भैया। मैं कमेंट्री, हाँ भाई सॉरी, मैं ये कलर के बारे में बता रहा था ना, सॉरी। हाँ भैया चलते हैं। तो जी हाँ भाइयों और बहनों, आप सभी का स्वागत है हमारे प्रिय समित भाई के चैनल में। मेरा नाम है टुनटुन जादूगर। आपने मेरा नाम नहीं सुना होगा क्योंकि ये है हमारे प्रिय समित भाई का चैनल, और आप इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिएगा। और गाइस आपने मेरे को बहुत दिनों से मिस कर रहे थे, मेरे को भी पता है। तेरे को कोई मिस नहीं कर रहा था जादू भैया। गाइस आप मुझे मिस नहीं कर रहे थे, कमेंट में बताओ। मिस कर रहे थे रे, मेरे को हर दिन तेरे वीडियो पे कमेंट आती थी मेरे को। तुझे याद है ना, तूने वो मारियो की ड्राइंग बनाई थी? हाँ भैया,
तो फिर उसमें हर दिन एक ना एक, ये तो 2-3 पोस्ट जरूर आती थी कि टुनटुन भैया मीन्स हमारे प्रिय जादूगर कहाँ टपक गए कि आने वाले हैं वो। गाइस आपने ऐसा बोला मेरे बारे में? अरे नहीं रे, पागल है क्या? मैं तो ऐसे मजाक करके तुझे बोलना। और गाइस मैं अभी भी बोल रहा हूँ, इसका ब्लैक कलर बहुत फालतू है। देखो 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 देखो, इधर तक पहुंच गया, उसके ऊपर तक फ्लो हुआ है। माय गॉड, इसका ब्लैक बहुत बेकार है। छी। हाँ बोल टुनटुन, तेरी कमेंट्री। हाँ भैया आप तो करने ही नहीं दे रहे। हाँ करो, मेरे को जाके वो पकौड़े खाने। पकौड़े लेके आ जाओ ना, फिर कमेंट्री कर लेना खाते खाते। इनको खाते पीते लोग बहुत पसंद है हमारे ऑडियंस को, है ना गाइस? गाइस प्लीज हाँ बोल, नहीं तो पकौड़े लेने गया है वो मेरी बैंड बजा देगा। प्लीज हाँ बोल देना। तो फिर गाइस मैंने ये थोड़ा सा इसको डार्क किया है ताकि इसमें आए थोड़ा सा 3D इफेक्ट। 3D इफेक्ट आ रहा है कि नहीं जरूर बताना कमेंट्स में। और हाँ गाइस, अगर आप बोलते हो तो मैं लाइव स्ट्रीम भी जरूर बनाने वाला हूँ। और आप बताना ये कलर आपको कैसे लगे। देखो गाइस, थोड़े से यूज के बाद, मतलब मैं ऐसे मना नहीं कर रहा, इसका बहुत फालतू है ब्लैक कलर मीन्स ठीक है, मगर आप फर्स्ट टाइम जब यूज करोगे ना इसको, तो बहुत ध्यान से इसको लिट करना गाइस, नहीं तो कपड़े, घर, फ्लोर, फिर मम्मी की चप्पल सब आपसे मिलने आ जाएंगे। तो फिर प्लीज ध्यान से इसको लिट करना। और गाइस हमारा जो ये प्यारा सा चैनल है वो अप्रॉक्स उसको अभी चाहिए 9 सब्सक्राइबर फॉर द 100 सब्सक्राइबर। तो फिर प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मेरे को पता है ये बार बार बोलना एनोइंग होता है, लेकिन बोलना पड़ता है यार, हमको 100K तक पहुंचना है। 100K के बाद है 1 मिलियन, फिर है द गॉड ऑफ यूट्यूब विच इज द डायमंड प्ले बटन। तो फिर जल्दी से इतने सब्सक्राइबर तो पूरे कर लो गाइस मेरे। मैं आपको इतना फनी कंटेंट देता हूँ, मैं देता हूँ कि नहीं मेरे को बताना। देखो मैं आपको हमेशा फनी कंटेंट देता हूँ। अगर आपको फनी ना लगे तो ये आप वीडियो अभी छोड़ के जा सकते हैं। और हाँ, अगर आपको ये फनी नहीं लगता, आपने ये मेरे बोलने के कारण ये सब्सक्राइब किया है, तो फिर इसको अनसब्सक्राइब कर ले और अनसब्सक्राइब इस चैनल को अभी कर ले। और हाँ गाइस, मैंने ये क्रिसमस टाइम से बना के रखा था, इसलिए मैंने इसमें बनाए हैं जिंजर ब्रेड, फिर सेंटा, फिर अपना प्यारा स्नोमैन। इधर आपको छोटा सा ट्री भी दिख रहा होगा जो कि है अपना फिर ट्री, जो कि सुना जाता है अपने क्रिसमस ट्री। और अगर गाइस इसमें से आप लोगों में से किसी का भी बर्थडे हो तो आप मेरे को कमेंट में बताइए, मैं उसके नाम का मंडाला पेंटिंग ट्राई करूंगा। अगर आपने मेरी मंडाला पेंटिंग नहीं देखी है, मैंने अपने बहन के बर्थडे पे बनाया था, तो फिर वो मैं जरूर पोस्ट। देखा गाइस, ये सबसे ज्यादा प्रॉब्लम है इस कलर की, तो फिर ध्यान से इसको यूज करना। देखो गाइस,
इसका जो कलर है फैलता बहुत है। तो फिर देखो, अगर आपका ये फैल गया तो डरने की कोई बात नहीं है, बस आप इसको पकड़ के खींच दो एक और लंबी लाइन। आपकी ड्राइंग कैसी भी हो, लेकिन वो 3D तो इमेजिन नहीं की जाएगी। एक काम करते हैं, इसको छोड़ते हैं, अपना कलर भी गंदा हो रहा है, इसको सूखने देते हैं। क्योंकि ये देखो, मैं इसको यूज कर रहा हूँ ब्लैक पे, तो फिर मेरा हाथ देखो, और इसकी स्मेल भी बहुत हार्श है। देखो, आप इसको ना हाथ को दूर रखिए, फिर इसको आराम आराम से कलर कीजिए। और गाइस, ये मैंने पहले भी रिपीट किया है कि नहीं पता, सॉरी अगर मैं वापस से रिपीट कर रहा हूँ। तो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है, क्योंकि ये देखो कलर आ गया ना। शिट, मैंने इस पे कर दिया। एक सेकेंड रुको, नहीं रहने दो। देखो देखो देखो, मेरी ड्राइंग खराब हो गई। गाइस, ये बिल्कुल भी मत लेना, बहुत फालतू है। तो सूखने का टाइम लो, चलेगा, लेकिन इतना टाइम। गाइस, सॉरी फॉर अनदर साउंड, वंस अगेन सॉरी फॉर द अनदर साउंड। और इसकी स्मेल भी बहुत बेकार है। देखो, आपको लेना है तो आपको इससे पहले कलर करना सीखना पड़ेगा इससे। और गाइस, बाकी सब आपको माँ की कसम देते हैं, तो फिर आप उसके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। आप मत करो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लेकिन मैं आपको माँ या फिर भगवान के ऊपर कोई भी कसम तो मैं बिल्कुल नहीं देने वाला हूँ गाइस। और गाइस, मैं तो ये मेरे को वीडियो जल्दी बनानी है बोल के मैं ये जल्दी जल्दी से कलर कर रहा हूँ। अगर आपका लिक्विड वेट है तो फिर प्लीज उसका सूखने का थोड़ा सा वेट कर लीजिए। एक काम करते हैं, ये जो पेपर है हम इसी को एज अ क्लीनर यूज कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत ज्यादा ब्लैक हो गया है मेरा कलर। और हाँ गाइस, आपको ये लाइटली यूज करना पड़ेगा, बिकॉज ऑफ इट्स रफ जहाँ से उसकी जो लिक्विड निकलती है, बिकॉज ऑफ इट्स रफ लिक्विड। और अगर आपको उधर से कलर करना है तो फिर थोड़ी सी एक छोटे से डिस्टेंस बना के रखना, ताकि जब भी वो सूखे फिर आप उसको जल्दी से एज आउटलाइन आप उसको यूज कर लो। देखो, मेरा लिक्विड अभी वेट है, तो फिर मैं कैसे उसको पॉइंट्स दे रहा हूँ। देखो, नहीं तो गाइस, मैं जो टिप बोल रहा हूँ वो यूज करो। आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है ड्राइंग में, लेकिन आप अगर ये खरीद रहे हो, मैं ये नहीं बोल रहा कि बहुत बेकार है, अभी मेरे को रियलाइज हुआ कि ये बहुत अच्छा कलर है। आप ना इसकी जो आउटलाइनिंग है ना, लाइट से मत खींचो, आप ना इसको पॉइंट्स लगाओ। हाँ, बाद में आपका पेंट सूखे तो फिर आप उसको एक लाइन मार लेना, लेकिन थोड़ा सा तो वेट कर लेना इसके कलर को सूखने का। मेरे को अभी रियलाइज हुआ, बहुत अच्छा कलर है, ले सकते हो। देखो, अगर आप इसको न्यूली करने वाले हो, अगर आप ये वीडियो में दिखाने वाले हो, तो प्लीज थोड़ा टाइम प्रैक्टिस कर लेना। मैंने प्रैक्टिस नहीं की है इसलिए मैं ऐसे कर रहा हूँ,
लेकिन ये रियली बहुत टाइम लेता है सूखने में। अगर आपको चाहिए तो आप फैन के नीचे आप इसको रख सकते हो ताकि ये अच्छे से सूखे। देखो ये अभी भी नहीं सूख रहे। मैं फैन इसलिए नहीं लगा रहा हूँ क्योंकि फिर उसकी आवाज़ आती है, फिर मेरी ड्राइंग खराब बनती है, मीन्स वीडियो खराब बनती है, नॉट ड्राइंग। ये पैगो मीन्स टुनटुन। एक काम करते हैं, इसके ऊपर टुनटुन नाम अच्छा नहीं लग रहा, इसका नाम रखते हैं पैगो। पैगो टुनटुन। हाँ भैया, आज से तेरा नाम कर रहा हूँ मैं। भैया देख, तेरा नया नाम रखा गया है जो कि है अपना ये पैगो जादूगर। कैसा नाम लग रहा है मेरे को जरूर बताना गाइस। अगर मेरा ट्राइपॉड हिला होगा तो सो सॉरी। मैंने इसको ये कर गाइस, ये सूख चुका है, मतलब हम इसको अभी आउटलाइन करते हैं। इसका ब्लैक कलर तो है ही पहले फालतू। मेरे को बेकार क्यों लग रहा है पता है? मैंने बिल्कुल भी इसकी ना यूज करने की प्रैक्टिस नहीं की। देखो अभी मेरा ना थोड़ा थोड़ा हाथ बैठ गया है और लिक्विड भी मेरा पूरी तरीके से ड्राई हो गया है। तो फिर देखो कितने अच्छे से यह कलर कर रहा है, मतलब इसकी इंक फ्लो भी अच्छी है। सॉरी मेरे प्यारे पोस्ट का मार्कर, मैंने तेरी बेइज्जती की। और ऑल्सो सॉरी टू अमेजोन की, क्योंकि मैंने आप ही को मटेरियल को बेकार बोला, तो सो सॉरी। देखो कैसा लग रहा है आप खुद बोलो। आपका अगर लिक्विड सूखा हुआ तो फिर मैं आपको हाईली प्रेफरेंस देता हूँ कि आप इसको कलर करें, लेकिन जब भी आपका लिक्विड ड्राई हो जाए और आप इसको गलती से भी कलरिंग करने के पहले आप इसको स्केच पेनिंग मत करना। तो फिर आपकी, क्योंकि एज यूजुअल बाकी कलर से ब्लैक कलर बहुत ड्राई होने को टाइम लेता है। मैं आपको वापस से बोल रहा हूँ, ब्लैक कलर ड्राई होने में इसमें बहुत टाइम लगता है। तो फिर प्लीज इसको ड्रॉ करने से पहले एक आउटलाइन बना लें। फिर मतलब ब्लैक कलर से मत बनाना, मैं जो कलर यूज कर रहे हैं मीन्स आप वो कलर से एक आउटलाइन बना लेना, वो चलेगा। आपकी वो आउटलाइनिंग टेढ़ी मेढ़ी हो, लेकिन आप एक ये बना लेना, जब भी आप उसको कलर करोगे तभी वो आपका एडजस्ट हो जाएगा। लेकिन मैं आपको अभी प्रिफर कर रहा हूँ, आप जब भी इसको कलर करो तो फिर एक बॉर्डर से बना लो, ताकि अलग मीन्स नेक्स्ट पेंटिंग पे आपका कलर ना जाए। और गाइस मैं डरा नहीं रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ और हाँ गाइस, मैं अब से शुरू करने वाला हूँ टॉप सब्सक्राइबर्स ऑफ द वीक। तो फिर आपको आज का है पहला क्वेश्चन, जो कि है आपका यूट्यूब चैनल है तो फिर उसके सब्सक्राइबर कितने हैं और उसके नाम, उस चैनल का नाम क्या है वो बताएं। अगर जिसका भी कमेंट सबसे अच्छा लगा मुझे, मैं उस एज अ शाउट आउट मैं उसका नाम लूंगा और उसके आपको सब्सक्राइबर्स भी बताने। देखो गाइस, मैंने इसको अगर यूज किया है तो फिर प्लीज आप चाहिए तो पीछे से एक ये रख ले, एक प्लास्टिक की शीट रख ले। तो फिर वो, अगर आपका पेपर पतला है, मैं हाईली रेफरेंस देता हूँ कि आप हेवी वेट पेपर यूज करें, तो फिर आपका जो कलर है वो बैक साइड ना जाए। और अगर आप थिन पेपर यूज करते हो तो फिर आपका जो कलर से जल्दी सूखेंगे, लेकिन आपके जो ये कलर है 2-3 ड्राइंग के पीछे चले जाएंगे। तो फिर प्लीज इसको थोड़ा सा ध्यान से यूज करें।
इसको आपको जल्दी है तो फिर आप इसको कलर आप वेट नहीं करना चाहते तो फिर एक स्मॉल हैंड फैन लेके बैठे तो फिर आप मतलब वो जो एक में से बटन पुश करते हैं जिसमें से वो हवा निकलती है तो फिर वो ठंडा होता है। नहीं तो एक आप फैन लगा के बैठे तो फिर आपका जो कलर है जल्दी सूखेगा, क्योंकि अगर आपका कलर वेट रहा, नहीं तो आप फूंक भी मार सकते हो, लेकिन मैं गारंटी नहीं देता हूँ कि आपका कलर लीक मतलब स्प्रेड होगा कि नहीं। मैं ट्राई कर रहा हूँ, आप ट्राई मत करिएगा गाइस। ये फैल नहीं रहा है मतलब आप इसको फूंक मार सकते हो। तो फिर अभी थोड़ा सा टाइम बीत चुका है तो फिर हम इसको आउटलाइनिंग दे सकते हैं। ये एक सेकेंड, आपको वेट करने की जरूरत नहीं है ब्लैक कलर में। क्यों पता है? क्योंकि ब्लैक कलर किसी भी कलर के ऊपर नहीं चढ़ता है, मीन्स छापा नहीं डालेगा आपका ब्लैक कलर किसी में भी। ये देखो, हाँ आपका जो ड्राइंग है वो थोड़ा थोड़ा स्प्रेड हो सकता है, लेकिन हाँ ब्लैक कलर किसी भी कलर के ऊपर नहीं चढ़ता है, मैं आपको बोल रहा हूँ। मेरे को ये गार्लिक ब्रेड को भी कलर करना पड़ रहा है। और गाइस मैं ये गारंटी नहीं देता हूँ कि इसके एक दो वीडियो में ही ये ड्राइंग पूरी हो जाएगी, क्योंकि ये ड्राइंग बहुत मैसिव और बहुत बड़ी है। तो फिर अगर आपको इसकी पूरी एक लिटिल सीरीज चाहिए मीन जिसमें होंगे 5-6 वीडियोस, तो फिर आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। लेकिन मैं आज की वीडियो में इसको थोड़ा सा ही कलर करने वाला हूँ। तो देखो अपना जो है सिल्वर प्ले बटन वो भी हो चुका है पूरा। फिर गाइस अगर आपको कोई आवाज़ सुन रही होगी तो फिर प्लीज़ अवॉइड दैट साउंड्स, बिकॉज आवर नेबर्स were creating their sounds. हाँ गाइस, अगर आपके पास बहुत ही लाइट एरिया है तो फिर प्लीज उस कलर को थोड़ा सा शेडी मतलब शेडो लाइट टाइप पे लेके चले जाना। मतलब जहाँ पर लाइट की रिफ्लेक्शन नहीं पड़ती है वहाँ पर आपको अपने जो मेटालिक कलर्स हैं वो आपको ठीक से दिखेंगे। और हाँ गाइस, मैं आपको ये बताना भूल गया कि ये जो कलर्स हैं ये ऑब्वियसली चलते हैं वुड के ऊपर भी। मीन्स आप एक प्लेन वुड का पीस ले लो, उस पे भी ये बहुत स्मूथली कलर करेंगे। और हाँ गाइस, आप इस कलर में ट्राई करिएगा कि ऐसे ऐसे हिलाना कम करिएगा। और आप अगर घुमा रहे हो तो पूरा पेन को घुमाइए, आप ऐसे बॉडी को पकड़ के उसको घुमाने का ट्राई मत कीजिए। तो फिर आप और बाय चांस आपका कलर खुल गया, अगर आप यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर थोड़ा सा कलर बचा हुआ है जो कि है उसका कंटेनर जिससे वो कलर यूज करता है। तो फिर गाइस अगर आपका जो कंटेनर का जो ऊपर का कैप है वो खुल गया तो फिर आपकी जो पूरी ड्राइंग है, जो मेहनत है, वो हो जाएगी पूरी खत्म। तो गाइस अभी हमारा प्ले बटन भी हो चुका है कंप्लीट। गाइस आपको पता चल रहा होगा कि अभी इतनी तो अच्छी नहीं लग रही है, लेकिन जब ये पूरी ड्राइंग होगी जो कि 2-3 वीडियो के बाद ही होगी तो उसमें ये बहुत ही अच्छे से दिखने वाली है। गाइस ये मैं आपको वापस से बोल रहा हूँ, आप ड्राइंग करते समय एक आउटलाइन जिस कलर को आप यूज कर रहे हैं उसकी एक आउटलाइन बना लें। ये नहीं लग रहा कि मैं चोरों की तरह वो सीढ़ी बजाते हैं, मतलब चोर जैसे आते हैं या फिर पुलिस जैसे सिग्नल देती है, मैं वैसे चिल्ला रहा हूँ। अगर आपको ये लैंग्वेज पसंद नहीं आ रही है तो सॉरी, मैं ये आपको रिमाइंड करने के लिए जोर से बोल रहा था क्योंकि मैंने आज हेडफोन्स नहीं पहने। नहीं तो मैं जब ऐसे आगे बढ़ता था तभी आपको एक ब्लैक कलर की स्ट्राइप दिखती होगी मेरे सर पे, वो है मेरे हेडफोन्स। तो फिर गाइस आप
इसमें आप डिफरेंट कलर के शेड्स भी ले सकते हैं, जैसे कि है मैंने 12 शेड्स का लिया है क्योंकि मेरे को ड्राइंग में इतने भी कलर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अगर आपके कलर ज़्यादा लीक कर रहे हैं तो फिर एक बार वो किसी पेपर या फिर कपड़े पे पोंछ ले, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा होगा आप किसी पेपर पे पोंछ ले। फिर अगर आपके कलर्स लीक करना बंद ना करे तो फिर कोई चिंता ही नहीं। और हाँ, मैं बोल रहा था कि मैंने 12 शेड्स का लिया है क्योंकि मेरे को ये कलर्स इतनी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरे पास पूरा भंडार पड़ा है। मैं किसी दिन आपको मेरा जो कलर्स का जो सेट है पूरा, मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। मेरे को ये करने की इतनी ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसमें 24 शेड्स, 36 शेड्स, उसके बाद 48 कितने हैं वो आप अपना हिसाब से आप देख सकते हैं। मैं इसको कलर नहीं कर रहा हूँ, मैं ये सीनरी को कलर करने का ट्राई कर रहा हूँ। अगर हाँ आप इस पेन को लाइटली पकड़ेंगे उतना ये चलेगा अपना, मीन्स उतना थिन लाइन आएगी, और जितना आप दबाओगे उतनी मोटी लाइन आएगी। अगर आप उसको कलर कर रहे हैं तो फिर आप उसको दबा सकते हैं। गाइस आपको पता नहीं होगा, जो मैंने सबसे पहले जो कलर नीट किया था ना वो येलो कलर है। तो गाइस अभी टर्न है स्काई की। और हाँ गाइस, आपको ये डब्बे के बार बार ऊपर नीचे करने की जरूरत नहीं है, आप इसका पूरा सेट ही निकाल लो। लेकिन हाँ, ये जगह भी खाता है, तो उससे अच्छा है आप ये उल्टा करके रख लो, मीन्स ये अच्छे से रहेगा। अभी टर्न है हमारे स्काई की, जो कि होगा ऑब्वियस सी बात, हो गया कलयुग। मैंने इसको जो आउटर शेड किया है वो आप ड्राइंग के पहले जरूर कर ले, तो फिर आपको एक मार्जिन पता चल जाएगी। जो आउटर शेड्स हैं अंदर का करने की कोशिश भी मत करना। अगर आपको रिस्क लेना है तो आप ले सकते हो, नहीं तो मैं पहले ही बोल रहा हूँ आपकी ड्राइंग खराब हो सकती है। अगर आपकी कलर डार्क हो गया है, आप उसको एक प्लेन पेपर पे आप उसको आप एक प्लेन पेपर पे उसको रब कर ले, तो फिर वो थोड़ा सा तो क्लीन हो ही जाएगा। और हाँ, आप इसको कलर कर रहे हैं, मीन्स आप माउंटेन्स को, अगर आप, यार ये क्या हो रहा है, देखो पैगो, तेरे कमेंट्री आज करनी है कि नहीं भैया? करनी है ना, मैं पकौड़े मेरे खत्म भी हो गए, आपने मुझे कमेंट्री ही नहीं दी। अरे बेचारा, सॉरी। चल बेटे शुरू हो जा मेरे गड्डी। तो भाइयों और बहनों, आप तो बोल चुके, तो ठीक है भाइयों और बहनों, आप देख सकते हैं कि जो हमारे भैया हैं, मैं समित भाई, वो बहुत अच्छे से ड्राइंग कर रहे हैं, लेकिन अगर उनको प्रैक्टिस भी नहीं है तो फिर ये थोड़े से ड्राइंग जो हैं वो थोड़ी गलत हो रही हैं, तो फिर उसको अवॉइड करना है। और गाइस मैं आपको देख रहा हूँ, बहुत दिनों से देख रहा हूँ कि आप किसी भी वीडियो पे आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं दबाते, तो फिर ऐसा क्यों गाइस? एक मिनट रुक गाइस, इसका जो इंक है वो सूख गया, तो फिर आप इसको एक दो बार आप इसको पुश कर सकते हैं, फिर आप इसको कलरिंग फिर कंटिन्यू कीजिए। और हाँ, ये बार बार आपको प्रेसिंग नहीं करनी है। अगर आपका जो पेन है वो ओवरलीक हो गया तो फिर पूरी ड्राइंग बुक जाएगी, क्योंकि इसकी जो इंक है मेरे ड्राइंग बुक पे तो असर नहीं करने वाली ऑब्वियसली, क्योंकि मैं लाइट हैंड भी यूज कर रहा हूँ, उसके बाद ये भी कर रहा हूँ, मीन्स कैसे बोलूँ,
लाइट हैंड से भी कलर कर रहा हूँ। फिर मेरा जो ड्राइंग बुक है वो 200 GSM का ड्राइंग बुक है और इसकी जो पेपर बहुत स्मूथ है, लेकिन जो आप अगर पोस्का मार्कर्स यूज कर रहे हो तो फिर आप उसके लिए एक रफ पेपर लेना उसके लिए सबसे बेस्ट है, क्योंकि अगर आप रफ पे कुछ रफ चीज रब करोगे तो फिर वो ऑटोमेटिकली आपको स्मूथ लगने लगेगी और आप इसको देखो, आप जितनी मोटी बुक लोगे उसकी उतनी रफनेस बढ़ती जाएगी। देखो मैं प्रमोशन कुछ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि और हाँ गाइस, आपको तो पता ही होगा, आपको तो नहीं पता होगा कि अगर मतलब मेरी जो है 100 बुक मतलब 100 पेजेस के ड्राइंग नोटबुक है, जिसमें मैं 6 ड्राइंग बुक खत्म कर चुका हूँ। मीन्स आप कैलकुलेट कर सकते हो कि मैंने 600 ड्राइंग की है। मैंने उन सब के वीडियो नहीं बनाए क्योंकि मेरे तब चैनल तो नहीं था, ब्राउन चैनल नहीं था और मेरे अंदर तभी दिमाग भी नहीं था ड्राइंग कैसे करते हैं, हॉबी भी नहीं है। और एक बात आपको बताऊं, मेरे को तो ड्राइंग भी नहीं आती। गाइस ब्लैक का एक ही प्रॉब्लम है, जो कि वो पूरा उसको हेयर ड्राई यूज करो, कुछ भी यूज कर लो, लेकिन वो वेट रहने के बाद भी आपका कलर वेट है, मतलब कि वो आपके ड्राइंग को असर वो करेगा ही करेगा। गाइस आउटलाइनिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट इन पोस्का मार्कर्स। और हाँ, ये अपने ड्राई हो चुके हैं और अगर आप इस कलर्स को यूज कर रहे हैं तो फिर आपको डरने की जरूरत नहीं है कि इसकी इंक फ्लो ज्यादा है। क्यों पता है? ये है एक्रेलिक, तो फिर एक्रेलिक का जो आप इतनी सी आपने वाटर कलर यूज किया होगा तो फिर इतनी सी भी पेंट लोगे तो वो इतनी थिकनेस वाली ड्राइंग बना के देगा वो। मतलब वो आपका जो कलर है ज्यादा यूज करता है, लेकिन आपको ये पेन्स में डरने की जरूरत नहीं है। वो आपका जो लीड होता है ना, वो ही आधे ज्यादा ना कलर पी के रखता है। गाइस मैं अभी यूज करने वाला हूँ ग्रीन कलर, इसको एक्टिवेट करते हैं। गाइस ये पूरा टॉप तक आ चुका था ये कलर। हाँ गाइस, आप अगर इसकी कलर बचाना चाहते हो तो फिर आप ऐसे इसको प्रेस करके फिर आप एक ब्रश से आप इसको कलर तो आराम से कर सकते हो। इसमें कोई हिचकने की जरूरत नहीं है। गाइस हमारी जो सीनरी है वो भी पूरे हो चुकी है, बस इसको करना है हमको आउटलाइन। और गाइस अगर ये वीडियो लंबी बन रही होगी तो सो सॉरी, बिकॉज मैंने आपको पहले से ही वार्न करके रखा था कि ये वीडियो बनने वाली है बहुत लॉन्ग। मीन्स बहुत लॉन्ग मतलब मैं पूरी ड्राइंग तो ऑब्वियसली कंप्लीट नहीं करने वाला आज के वीडियो में, लेकिन हाँ आज की ड्राइंग बनने वाली है, मतलब ड्राइंग नहीं वीडियो बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग। और हाँ गाइस मैं येलो कलर मीन्स उसके स्टार बनाने के लिए मैं खाली एक ऐसा गोला बना देता हूँ। आप समझ गए ना, क्योंकि उसके स्टार बनाने के लिए ना उसका जो टिप है ना इतना मोटा है, देखो कि वो ना आपके जो एक ये भी नहीं कर पाएगा। मीन्स एक छोटा सा पॉइंट नहीं आप डाल सकते। अगर आप लाइट हैंड से यूज करते हो तो फिर वो ऑब्वियस। और हाँ गाइस आप इसको विदाउट कलर शेक विदाउट कैप इसको आप गलती से भी
शेक मत करना, मैं आपको वार्न कर रहा हूँ। तो फिर ये चारों तरफ फैल जाता है, फिर मम्मी पापा से डांट पड़ सकती है। और हाँ गाइस, अगर आपको इसको वॉश करना है तो फिर आप इसकी जो लिड है आप इसको खींच के, तो फिर आप अगर इसको खींचोगे देखो ब्लैक कलर कितने आसानी से साफ भी हो गया। देखो गाइस, अपनी छोटी सी जो सीनरी है जो कि इस फोटो के लिए थोड़ी सी बेकार लग रही है। और गाइस आप ये मत सोचना कि फटी है ये जो सब बाकी चीजें है ना, ये उसको कवर करके रख रही है। मैं क्या सोच रहा हूँ, इसको भी कलर ही कर दूं, फिर ये वीडियो हो जाएगी एंड। क्योंकि मैंने आपको पहले से ही बता के रखा था कि मैं पूरा ड्राइंग आज के वीडियो में मैं कवर नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि इसको कलर करने में मैं सोच रहा हूँ एक मिनी सीरीज बनाया जाए। एक काम करते हैं, ये ब्रश लास्ट है, ठीक है, ब्रश को लास्ट करते हैं, फिर ये वीडियो एंड हो जाएगी। आपको पता है मैं फालतूगिरी कर रहा हूँ। पर्पल आ गया भाई मिस्टेकली। अच्छा वो मैंने कलर देख लिया इसका। अगर मैंने शेक कर दिया ना, चारों तरफ कलर फैल जाएगा। इधर फैल गया है, चलो अगर सूख गया ना ये पत्थर सा बन जाएगा, फिर ये आराम से फ्लोर से तो बिल्कुल नहीं छूटेगा भाई। अगर आपने इसको शेक कर दिया ना ज्यादा, ये चमचा नहीं है, ठीक है ना, देखो भाई कितना मस्त लग रहा है ये। और मैं सोच रहा हूँ जो इसके आगे कलर है वो है रेड कलर, और जो ये ब्रश है थोड़ा सा अलग है, इसीलिए ये जो ब्रश का कलर है ये पहले भी बहुत बार यूज हो चुका है, इसलिए इसका जो कलर है हल्का सा गोल्डन है। और गाइस इस जो मैं आपको प्रिपेयर करता हूँ 24 और 36 शेड का कलर बाय करने के लिए, बिकॉज इसमें जो कलर्स हैं बहुत लिमिटेड हैं, और ये सब जो है मेन कलर्स हैं, तो फिर आप ये भी ले सकते हो। और फिर अगर आपको अगर ड्राइंग का ज़्यादा शौक है, जैसे कि मेरे को है, लेकिन मैंने ज़्यादा बड़ा वाला नहीं लिया गाइस। अभी बीच में एक ऑफर भी लगी थी, ये मेरे को पड़ा है 620 का ना, और इसका जो 26 शेड है वो अभी बीच में मिल रहा था, बीच में मिल रहा था 720 का। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ गाइस, 720 का मिल रहा था वो। तो गाइस हमने आज आधे से भी कम ड्राइंग को कलर किया है। अगर ये वीडियो ज़्यादा लॉन्ग हो गई है तो सो सॉरी, और अगर ये आपको मैंने आज जितना भी कलर किया है वो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलेगा। और सॉरी फॉर, क्योंकि ये वीडियो बन चुकी है 1 घंटे की, सो सॉरी गाइस। तो फिर आप ये ड्राइंग देख लीजिए। फिर सॉरी फॉर द डिलेइंग अबाउट माई वीडियोज़, और ये वीडियो बहुत लंबी बन गई है तो सो